कुरान में शिफा, नबी के फरमान में शिफा, नबी की गुलामी में शिफा, और खुदा की कसम नबी के नाम में भी शिफा। मालिक कायनात नाम की लाज रख लेते हैं, ये नाम किसका ले रहा है। मैं अक्सर सुनाया करता हूँ कि आदम अलैहिस्सलाम जब रूए जमीन पर तशरीफ ले आए, कई साल रोते रहे, इलाही तूने मुझे मना किया था दरख्त के करीब ना जाना, चला गया, इलाही माफ कर दे। सदियां बीत गई, मुआफी ना मिली, एक मर्तबा रोते हुए कह दिया, इलाही मोहम्मद के सदके में मुआफ कर दे। इधर हुजूर का नाम लिया गया, उधर दरियाए करम जोश में आ गया, ओ आदम किसका नाम ले रहा है। ओ आदम तूने मोहम्मद का नाम लिया, अपनी कौम को बता देना, जो कोई दुआ मांगते मांगते मेरे मोहम्मद के नाम की वसीले से दुआ मांगता है, मैं खुदा फौरन कबूल कर लेता हूँ। ये है नाम की बरकत। बाज लोग मोहम्मद नाम बच्चों का नहीं रखते, मौलवियों के पास जाते हैं, मुफ्तियों के पास जाते हैं कि हमने ये सुन रखा है कि मोहम्मद नाम नहीं रखना चाहिए, बेअदबी है। अरे मोहम्मद नाम रखने में अगर बेअदबी है तो बता किस नाम में अदब है। अजीब बात मेरे जहन में आ गई, शायद मैंने कई साल पहले ये बात अर्ज की हो। कयामत का दिन होगा, सारे जमा, सारे नबी, सारे सहाबा, सारे वली, सारे अपने पराए जमा होंगे, आवाज आएगी मोहम्मद कहाँ हो। जिस नाम से, जिस नाम के साथ मोहम्मद लगता है वो ये समझेगा खुदा ने मुझे बुलाया है। सारे मोहम्मद नाम वाले पुकार देंगे, लब्बैक या रब्बी, ए मेरे परवरदिगार मैं हाजिर हूँ। मालिक कायनात फरमाएंगे, मैं तुम्हें तो नहीं बुला रहा, मैं अपने उस मोहम्मद को बुला रहा हूँ जिस मोहम्मद के तुफैल में आसमान बनाया, जमीन बनाई, हर शय बनाई। सारे मायूस हो जाएंगे, रोकर कहेंगे, इलाही हम ये समझ बैठे थे कि खुदा ने हमें हमारा नाम लिया है, खुदा ने हमें पुकारा है, हम खुश हो गए थे, अब काम बन गया। लेकिन आवाज आएगी, ला तखना तो मिन रहमतिल्लाह, ओ मोहम्मद नाम वालो मेरी रहमत से मायूस क्यों होते हो, ओ मेरे महबूब के नाम रखने वालो, ओ मेरे महबूब के नाम वालो आ जाओ, मैं तुम्हें खुशखबरी देने लगा हूँ। आवाज आएगी, ओ मोहम्मद नाम वालो जिसके नाम के साथ मेरे महबूब का नाम लगता है, अब मुझे शर्म आती है, मैं उसको जहन्नुम में कैसे फेंक दूं, मुझे शर्म आती है, मैं जहन्नुम का अजाब कैसे दूं, मैं जहन्नुम का ईंधन कैसे बना दूं। आवाज आएगी, वो मोहम्मद नाम वालो मैं तुम्हें बगैर हिसाब किताब के जन्नत का मालिक बना रहा हूँ।